नमस्ते दोस्तों। क्या आपने कभी सोचा है कि अगर इतिहास के पन्ने थोड़े अलग होते तो आज हमारी दुनिया कैसी दिखती? कल्पना कीजिए एक ऐसे दौर की जहां समंदर के रास्ते सिर्फ व्यापार के लिए नहीं बल्कि पूरी दुनिया पर कब्जा करने की होड़ के लिए खुले थे। आज हम बात करने वाले हैं उन यूरोपीय ताकतों के बारे में जिन्होंने पूरी दुनिया का नक्शा ही बदल दिया। कहानी शुरू होती है पुर्तगाल और स्पेन से, जिन्होंने सबसे पहले अपनी नावें अनजान रास्तों पर डाली। वास्को डी गामा और कोलंबस जैसे नाम तो आपने सुने ही होंगे, लेकिन इनके पीछे जो असली मकसद था वो था बेहिसाब दौलत और नए रास्तों पर एकाधिकार। पुर्तगालियों ने मसालों के व्यापार पर कब्जा जमाया तो स्पेन ने सोने की तलाश में पूरे दक्षिण अमेरिका को हिलाकर रख दिया। लेकिन असल रोमांच तब शुरू हुआ जब इस खेल में डच, फ्रांसीसी और आखिर में अंग्रेज भी कूद पड़े। ये सिर्फ देशों के बीच की जंग नहीं थी, बल्कि ये एक बहुत बड़ा बिजनेस गेम था। डच लोगों ने अपनी शक्तिशाली ईस्ट इंडिया कंपनी बनाई और व्यापार करने के नए तरीके खोजे, लेकिन उनकी दिलचस्पी सिर्फ पैसों तक सीमित रही। वहीं दूसरी तरफ फ्रांस और ब्रिटेन के बीच जो मुकाबला शुरू हुआ, उसने कई महाद्वीपों का भविष्य तय कर दिया। फ्रांस अपनी ताकत और संस्कृति का विस्तार करना चाहता था, तो अंग्रेज अपनी चालाकी और बेहतरीन नौसेना के दम पर धीरे धीरे सबको पीछे छोड़ते गए। भारत से लेकर अमेरिका तक इन शक्तियों के बीच कई युद्ध हुए, कई संधियां हुईं और न जाने कितने साम्राज्य मिट्टी में मिल गए। अंग्रेजों की सबसे बड़ी ताकत थी उनकी कूटनीति। जहां पुर्तगाली और डच सिर्फ कुछ इलाकों तक सिमट कर रह गए, वहीं अंग्रेजों ने सिस्टम और प्रशासन पर ध्यान दिया। फ्रांसीसियों के साथ उनकी लड़ाई सबसे दिलचस्प थी, क्योंकि दोनों ही बराबरी की ताकत रखते थे। लेकिन अंत में बेहतर रणनीति और यूरोप की बदलती राजनीति ने अंग्रेजों को दुनिया का सबसे बड़ा साम्राज्य बना दिया। आज जब हम मुड़कर देखते हैं तो समझ आता है कि इन यूरोपीय देशों की आपसी होड़ ने ही आज की मॉडर्न ग्लोबलाइजेशन की नींव रखी थी, भले ही इसकी कीमत बहुत भारी थी। उम्मीद है कि इतिहास का ये सफर आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी और आप ऐसी ही और दिलचस्प जानकारियां जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें। और हाँ, हमारे साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब